हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल होम रोड आंसर। सो आज एक न्यू नोटिफिकेशन जारी की गई है एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर द्वारा। ये आप देख सकते हैं 28 जुलाई 2022 को। तो ये एक रिज़ल्ट निकला है टाइपिंग टेस्ट का JOAIT 903 पोस्ट कोड का, जो कि हुआ था 5 से लेकर 7 मई के बीच में, जिसमें कि 798 कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे टाइपिंग टेस्ट के लिए। उसमें से भी 44 कैंडिडेट्स एब्सेंट रहे थे। फिर उस 798 में से 695 कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर चुके थे। फर्दर उनमें से 272 कैंडिडेट्स अगले प्रोसेस के लिए सिलेक्ट हुए हैं 1:3 की रेशो में, जिनके रोल नंबर ये हैं। आप चाहें तो इनकी वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपना रोल नंबर देख सकते हैं। तो इसका फर्दर इवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए आपको बुलाया जाएगा जल्दी। बाकी इवैल्यूएशन प्रोसेस कैसी होती है आप हमारा वीडियो देख सकते हैं हमारे इस चैनल पे जाके। बाकी मैं इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे दूँगा, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लिख के जाने होते हैं। तो वो सारी जानकारी मैंने उस वीडियो में दे दी है। बाकी आप अपना रिज़ल्ट चेक कीजिए एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर नेक्स्ट process. So thanks for watching and have a nice day. Please do subscribe my channel. Thank you so much.